Hello everyone, welcome to my channel My Mind Is Art. So in today's video I am going to talk about the whole process from start to end to study in Canada. Basically agar aap bhi interested ho Canada mein padhne jane ke liye, then aapko kya kya kaise kaise kab karna hoga from starting till the end, till the moment you put your feet inside Canadian land. So if you are interested in watching and knowing, then please continue watching. Also guys, if you are new here, then please subscribe to my channel. Okay, so first things first, Canadian universities and colleges का जो session start होता है, वो एक साल में तीन बार start होता है, January, May and September. जो main academic session start होता है, वो उनका September से होता है, school का भी, colleges का भी, but they also have two other intakes which are in May and in January. So आप जब भी सोच रहे हो, plan कर रहे हो जाने का Canada, उससे मिनिमम 8 महीने पहले आपको अपना प्रोसेस स्टार्ट कर लेना चाहिए. 8 मंथ्स बिफोर, मिनिमम 8 मंथ्स, मैक्सिमम एक साल पहले आप कर दो, आराम से सब कुछ टाइमली हो जाएगा. सो सबसे पहला स्टेप इन अप्लाइंग और प्लानिंग इज गेटिंग योर पासपोर्ट रेडी. अगर आपका पासपोर्ट नहीं है तो कैनेडा जाना तो ऑब्वियसली पॉसिबल नहीं है, आप इंडिया से बाहर पैर ही नहीं रख सकते. सो इफ यू आर एस्पायरिंग टू गो टू कैनेडा टू स्टडी, so the first thing is to get your passport ready. Make sure उसका अगले साल या फिर upcoming 2 years में expiry ना हो. The next step is to give your IELTS exam. IELTS is an English proficiency. IELTS is an English proficiency exam, which is a mandatory exam for the people who are not coming from English speaking nations. IELTS exam है जो आपको necessarily देना ही पड़ेगा if you want to study in Canada. IELTS और TOEFL, TOEFL, both of these are English proficiency exams. दोनों ही Canada में valid हैं. And also minimum 6 band in IELTS. TOEFL की मुझे इतनी knowledge नहीं है, but if you talk about IELTS, then minimum 6 band in each segment is mandatory. So the next step after your passport is ready, you have given your IELTS exam. The next step is to start your research. आपको कनाडा में कौन सी लोकेलिटी में जाना है, कौन से कॉलेज में जाना है, कौन से कोर्स में जाना है. Either you are a graduate or you are just giving your 12th exams or you are a post graduate. This is the most important step because इसी पर आपका पूरा कैनेडियन एक्सपीरियंस बेस करेगा. कौन सी लोकेलिटी आप चूज करते हो, कौन सा कॉलेज, कौन सा कोर्स, everything. And make sure कि जो भी आप कोर्स चूज कर रहे हो, if you have done your graduation from India, then जो आप कोर्स चूज कर रहे हो for Canada should be related to what you have done in India. Because अगर वो unrelated होगा तो आपका visa approved नहीं होगा. Remember that. So you have done your research, decide whether you want to proceed further yourself or do you want to hire a consultant. In my experience, I hired a consultant. I hired IDP. And like they did everything for me, so it was a piece of cake for me. This whole Canadian experience has been a piece of cake for me because of IDP. My consultant was Vinita ma'am, she's a sweetheart. She did everything amazingly and perfectly. After you have done your research, the next step is to apply to colleges. Now I will say apply at least to 3 colleges, minimum 3 colleges. Her college ki apni application fees hoti hai, so agar aap के फंड्स या फिर अगर आपकी फैमिली या फिर अगर आप अफोर्ड कर सकते हो, देन अप्लाई टू मोर देन 3 कॉलेजेस. आई अप्लाई टू अ टोटल ऑफ आई गेस 5 कॉलेजेस. आई वुड हाईली रिकमेंड यू टू अप्लाई टू एटलीस्ट 3 कॉलेजेस. आफ्टर यू हैव अप्लाइड टू कॉलेजेस, यू हैव टू, ऑल यू हैव टू डू इज जस्ट वेट फॉर देयर रिस्पॉन्स फॉर योर ऑफर लेटर और योर लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस. सो आफ्टर यू हैव रिसीव्ड योर ऑफर लेटर और LOA, लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस, कंग्रेचुलेशंस. एंड द नेक्स्ट स्टेप इज टू पे योर ट्यूशन फीस. So make sure you have ample of funds available in your Indian bank, of course. You have received your LOA and suppose aapko apne desired college mein nahi aaya and aapki jo last date hai to pay your tuition fees is approximately after 25 days, then please wait for your dream college to respond. Because ho sakta hai uska offer letter bhi aa jaye, because there are a lot of colleges jo jaldi offer letter de dete hain, jo bahut time lagate hain. So at least aap wait kar lo, hurry mat karna. बिकॉज आपकी डेडलाइन है, आपको 25 डेज का टाइम मिला है, तो आप 20th डे पे चाहे जाके ट्यूशन फीस पे कर देना, लेकिन एटलीस्ट कुछ टाइम तो वेट करो, डोंट हरी. आफ्टर, ओके, सो फाइनली यू हैव चोजन योर कॉलेज, यू हैव गॉट द रिक्वायर्ड डिग्री एंड कोर्स विच यू वॉन्टेड टू परस्यू.
सो आफ्टर दैट यू हैव टू पे योर ट्यूशन फीस. नाउ ट्यूशन फीस आपको जनरली वायर ट्रांसफर करना होता है. अगर वायर ट्रांसफर नहीं तो देन दे विल गिव यू देयर इंडियन बैंक अकाउंट डिटेल्स जिसमें आपको ट्रांसफर करके वो आगे रखे मतलब प्रोसेस हो जाते हैं. हाँ, आफ्टर पेइंग फॉर योर ट्यूशन फीस द नेक्स्ट स्टेप इज टू गेट योर मेडिकल टेस्ट डन. मेडिकल टेस्ट इज अ नेसेसिटी फॉर योर वीजा. सो जैसे ही आपने ट्यूशन फीस पे कर दी है जस्ट quickly go and get your medical test done. एक दिन का काम होता है. एक दिन पहले आप अपॉइंटमेंट लो, दो दिन पहले अपॉइंटमेंट लो, आपको नेक्स्ट डे की ही अपॉइंटमेंट मिल जाती है जनरली. सो नेक्स्ट डे विजिट दी मेडिकल टेस्ट सेंटर्स एंड गेट योर मेडिकल टेस्ट डन. आफ्टर दैट मेक श्योर टू बाई जी आई सी और टू पे जी आई सी बेसिकली. आई हैव अ डिटेल्ड वीडियो ऑन जी आई सी. आई विल लिंक इट हेयर. प्लीज डोंट फॉरगेट टू चेक दैट आउट. जी आई सी एक अगेन नेसेसिटी है इफ यू आर अप्लाइंग अंडर एस डी एस स्कीम. सो जी आई सी इज बेसिकली एक इन्वेस्टमेंट जो आपके पेरेंट्स आपके बिहाफ पर कर रहे हैं कि आप अपना पूरा एक साल, अगर एक साल की बात कर रही हूँ मैं, पूरा एक साल ऑफ योर कोर्स यू विल बी एबल टू सर्वाइव विद योर ओन फंड्स. आप एक लाइबिलिटी नहीं बनोगे कैनेडियन टैक्स पेयर्स पर. तो जी आई सी पे करना होता है आपको विच इज मिनिमम 10,200 कैनेडियन डॉलर्स. आफ्टर यू हैव गॉट योर जी एस सी और पेड फॉर योर जी एस सी द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप इज टू प्रिपेयर योर एस ओ पी विच इज स्टेटमेंट ऑफ पर्पस. ये एक बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी डॉक्यूमेंट है फॉर अप्लाइंग वीज़ा अंडर एस डी एस स्कीम. स्टेटमेंट ऑफ पर्पस ये बताता है कि आप कैनेडा जाना क्यों चाहते हो, आप उस पर्टिकुलरली एरिया में क्यों जाना चाहते हो, आप उस पर्टिकुलरली कॉलेज में क्यों जाना चाहते हो, बाय दैट कोर्स पर्टिकुलरली इफ़ यू हैव इनफ फंड्स आप इंडिया वापस आओगे भी या नहीं, ये सब आपको अपने एस ओ पी में बताना होता है. ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है. सो प्लीज़ इसको सोच समझ के बनाइए. मेरा एस ओ पी बहुत अच्छा था. मैंने अपने बिजनेस से एंड अपने फादर के बिजनेस से सबको अच्छे से रिलेट किया था. सो आई गॉट माई वीज़ा अप्रूव्ड वेरी क्विकली. आपका एस ओ पी कैन मेक और ब्रेक योर वीज़ा प्रोसेस. बिकॉज अगर आपका एस ओ पी अच्छा हुआ, अगर उसने फ्लैटर कर लिया जो जो कंसर्न पर्सन है उसे, देन आपका वीज़ा ईजिली अप्रूव हो जाएगा. बट इफ़ द कंसर्न पर्सन इज़ नॉट कन्विंस्ड इनफ कि आप इंडिया वापस आओगे, या फिर आपने जो कोर्स चूज़ किया है वो आपका एग्जिस्टिंग इंडिया वाला ग्रेजुएशन कोर्स या पोस्ट ग्रेजुएशन के कोर्स से रिलेटेड नहीं है, तो वो आपका वीज़ा अप्रूव करेगा ही नहीं, डिक्लाइन हो जाएगा. सो दैट इज़ वाई मेक श्योर दैट योर एस ओ पी इज़ रियली गुड एंड कन्विंसिंग इनफ. सो वंस ऑल योर डॉक्यूमेंट्स आर रेडी, जो भी अभी हम ऊपर हर स्टेप पर हमने बात करी वो सारे ही डॉक्यूमेंट्स एक नेसेसिटी होते हैं. तो आफ्टर ऑल योर डॉक्यूमेंट्स आर रेडी एंड इन बिटवीन if you want to know what all documents you require, then again hit this icon. So after all your documents are ready, apply for your visa. Again, please apply for your visa under SDS scheme. That is basically student direct scheme which will speed up your process, your visa process. Step is to apply visa. After you have applied for visa, get your biometrics done. Visa apply karne ke baad biometrics important hote hain of course. So aap do din mein hi biometrics aap jaakar de sakte ho after filing your visa. आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है. गेट देम डन, वेट फॉर योर वीज़ा. आई अप्लाइड फॉर वीज़ा ऑन 31st दिसंबर एंड आई गॉट माई बायोमेट्रिक्स डन आफ्टर टू डेज बेसिकली ऑन 3rd जनवरी एंड आई रिसीव माई वीज़ा ऑन 7th जनवरी. विद इन अ वीक आई रिसीव माई वीज़ा. आई वॉज सो हैप्पी. सो आफ्टर यू हैव रिसीव योर वीज़ा यू हैव टू सबमिट योर वीज़ा यू हैव टू सबमिट योर पासपोर्ट फॉर स्टैम्पिंग. सो आफ्टर यू हैव सबमिटेड द पासपोर्ट विद इन टू डेज यू विल गेट बैक योर पासपोर्ट. Now everything is done, everything is sorted, it is final that you are going to Canada. Yay! So after you receive your visa, the next step is to book tickets and book your accommodation. So tickets, again, it depends aapko kab ki chahiye, kitna time pehle ja rahe ho, aap kaise ja rahe ho. I would highly recommend ki aap ek week se pehle mat jao, because agar aap ek week se pehle ja rahe ho, since one week before your classes start, then आपको और भी ज़्यादा expense आपका बढ़ जाएगा. एक week भी बहुत ज़्यादा time है. अगर आपको accommodation की tension है तो आपको दो दिन में accommodation easily मिल जाएगी. So next you have to book your tickets, you have to book your accommodation. Then you have booked your flight and your accommodation. Start shopping and start packing. And finally the day comes when you have to fly to Canada and enjoy your life. So yeah, यही था पूरा process from the starting till the end of studying in Canada. I hope you like this video and I hope this video was informative for you all. I will see you in my next one guys. Till then bye bye, take care. Also, please don't forget to leave in your suggestions or your queries in the comments below. I will surely answer to them. Bye.